वेलकम बैक टू माय चैनल। तो मेरा नाम है काव्या और मैं आप सभी के रिक्वेस्ट पर लाई हूँ मेरा ये चैलेंज और मेरा ये स्निंजिंग चैलेंज का वीडियो जो है ये पार्ट 2 में है। तो मुझे ना बहुत ही ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही है कि आप वही मटेरियल से बनाने की बहुत ही ज़्यादा मुझे रिक्वेस्ट आ रही है फ्रेंड्स। और मुझे ना बार बार मतलब इंस्टाग्राम पर और कमेंट सेक्शन में बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा मतलब रिक्वेस्ट कर रहे हैं प्लीज़ मैम प्लीज़ मैम प्लीज़ मैम। तो मुझसे नहीं रहा गया और मैं बहुत टालने की कोशिश कर रही थी, बट मैंने सोचा चलो यार कर देते हैं, थोड़ी सी तो बात है तो हमारे फ्रेंड्स का दिल क्यों दुखाना। तो मैंने जो वो प्रोडक्ट का यूज किया था उसका नाम तबकीर है। ये देखिए मैंने ना पहले जब मैंने लाया था मतलब वो जो मैंने चैलेंज किया था वो उस चैलेंज के टाइम ना मैंने थोड़ा सा मतलब यहाँ की एक लेडी है उससे थोड़ा सा मांग लिया था, मतलब ले लिया था उसके पास से। और इस टाइम ना उसने भी नहीं दिया, बोल रही थी कि लॉकडाउन की वजह से कहीं पर कुछ नहीं मिल रहा है तो आपको नहीं मिलने वाला है, आप तो ऐसे ही मतलब चैलेंज के लिए लेते हो, ये तो हमारी तलब की चीज़ है तो हम नहीं देंगे, ऐसा बोलने लग गए। तो मैंने ना ये दुकान से ख़रीद के लाई हूँ और दुकान वाला भी जो है नहीं दे रहा था, वो बोलने लग गया कि बहुत ही ज़्यादा महंगा है ये प्रोडक्ट। तो मुझे ज़्यादा नहीं लगने वाला था तो उसने ना थोड़ा सा ही दिया है, मैं आपको दिखाती हूँ। और ये इतना सा, ये देखिए, तो ये तो इतना मुझे नहीं लगने वाला है, बट वो नहीं सुन रहा था तो मैंने उसे बोल दिया कि जितना आएगा उतना दे दीजिए 5 रुपये में। तो इतना ही दिया है और खुशी गई थी ये लेने के लिए। तो ना वो दुकान वाले भैया जो है वो भी पूछने लग गए कि आपकी मम्मी भी ये लगाती है। तो खुशी ने बोल दिया कि नहीं मेरी मम्मी नहीं लगाती है, बट मेरी नानी जी आई है घर पे तो उनको लगने वाला है। तो ऐसा खुशी ने बोल के ये जो प्रोडक्ट है दुकान से मंगवाया है हमने। तो चलिए फिर ज़्यादा बकबक ना करते हुए हम हमारे चैलेंज की तरफ आते हैं। और हाँ, मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहती हूँ, तो वो है ये, इसमें ना बहुत ही ज़्यादा बवाल हो चुकी थी कि ये कपड़ा है और आप कपड़े का यूज करते हो, हैंकी नहीं है आपके पास। तो नहीं भैया, ये देखिए ये भी एक रुमाल ही है बड़ा वाला, तो ये कुछ बड़ी साइज में है, आप देख सकते हो। ये देखिए, तो ये बड़ा वाला रुमाल है जिससे ना पूरा फेस कवर हो जाता है। तो ये देखिए कुछ इस काइंड ऑफ का। तो ये जब हम बाहर वगैरह जाते हैं धूप में तब हमारे बहुत ही ज़्यादा काम में आता है। तो ये बड़ा वाला जो रुमाल होता है वही है ये स्कार्फ। तो ये देखिए, तो ना बहुत ही ज़्यादा मुझे कमेंट आया था कि आप छोटा हैंकी का यूज करिए। तो मैं छोटे वाले हैंकी से मुझे मतलब मैं इतनी उसमें कंफर्टेबल नहीं रहती हूँ, इस वजह से मैं ये बड़ा जो मेरा स्कार्फ है इसी का मैंने यूज करा था मेरे वीडियो में, और अभी भी मैं वही सेम स्कार्फ का ही यूज करने वाली हूँ। तो चलिए फिर करते हैं हमारा वीडियो स्टार्ट। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी को बता दूं कि YouTube का एक रूल है कि एक ही टॉपिक पे 2 से ऊपर मतलब 2 से अधिक मतलब 3, 4, 5 ऐसे वीडियो अपलोड नहीं कर सकते, बिकॉज ना बहुत ही ज़्यादा मतलब प्रॉब्लम आती है। और YT के बहुत सारे रूल है ऐसे जिन्हें हमें निभाना पड़ता है, हम यूट्यूबर्स को मानना पड़ता है। तो ये मेरा लास्ट वाला चैलेंज होगा, मतलब कि ये स्निंजिंग वाला। तो एक टॉपिक पे सिर्फ 1 या 2 वीडियो बना सकते हैं, तो बस यही मैं आपसे बोलना चाहती थी। तो चलिए फिर अभी स्टार्ट करेंगे। तो मैं इसे पहले थोड़ा सा लगाने वाली हूँ और मुझे रिक्वेस्ट किया है ना, उन्होंने बोला है कि मैं इसे 2, 3, 4 बार अप्लाई करूँ अपने नाक पर। तो यार ये तो हो नहीं सकता, देखते हैं अभी मैं कितनी बार इसे लगा सकती हूँ। तो चलिए फिर, जय माता दी। ये देखिए मैंने थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा ले लिया है, बिकॉज मुझे ना इसकी बदबू जो है बिल्कुल भी नहीं पसंद है। अरे हाथ में भी नहीं आ रहा है यार ये देखिए आप देख सकते हो। तो मैंने इसे बिल्कुल थोड़ा सा ले लिया है
और मैंने आज थोड़ा सा मेकअप भी कर लिया है, आप देख सकते हो। तो मैं ना मेकअप नहीं करती हूँ, बट ना खुशी ने आज बोल दिया कि मम्मा आईलाइनर लगाओ, तो मैंने थोड़ा आईलाइनर लगा लिया है, आई शेडो लगा लिया है। और मुझे ना खुशी ने ही मेकअप करके दिया है, तो आप प्लीज़ कमेंट में बताइएगा कि कैसा करा है। उसे बहुत ज़्यादा पसंद है मेकअप करना। तो मैं ये लगाने जा रही हूँ। ये देखिए मेरे हाथ में ये जो प्रोडक्ट है लग चुका है, देख सकते हो आप। तो इसे लगाने के बाद ना फ्रेंड्स मेरी आँखों से, मेरे नाक से बहुत ज़्यादा पानी बहने वाला है। और खुशी ने आई मेकअप भी कर दिया है, तो ये मेकअप रहने नहीं वाला है। अभी देखेंगे क्या होता है क्या नहीं। तो हे माता जी बचा लेना मुझे, मैं लगाने जा रही हूँ। और ये हमारी पागलपंती है, आप समझ लेना। कितनी छींकें आई खुशी, कितनी आई? 5। सर चकराने लग गया और नाक में ना सन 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 जलन सी हो रही है। और अभी भी मुझे फील हो रहा है कि और एक आएगी शायद। तो आँखों से पानी बहने लगा है, मैं रोने लगी हूँ। मेरे फ्रेंड्स मुझे ऐसा चैलेंज देते हैं कि मैं रो लेती हूँ, तो मुझे रुला के क्या मिलता है यार आप लोगों को। मेरी आंखों से आप पानी देख सकते हो फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा रुला दिया है आप लोगों ने मुझे आज। ओह माय गॉड, मेरे छाती में मतलब ये होने लग गया, ऐसा फील हो रहा है मुझे कि मेरे शरीर पे ना बहुत ही ज़्यादा बड़ा वाला पत्थर रखा हुआ था और वो किसी ने हटा दिया, ऐसा फील हो रहा है मुझे। तो बहुत ही ज़्यादा मेरे बदन से मतलब ये हो रहा है, थोड़ा पेन भी हो रहा है मुझे। मैं आपको मतलब ये नहीं कर सकती, बता नहीं सकती कि मुझे क्या हो रहा है क्या नहीं, मुझे ही समझ में नहीं आ रहा है। तो मुझे ऐसा फील हो रहा है कि मुझे ना बहुत ही तेज़ वाली सर्दी हो चुकी है। आप देख सकते हो मेरा मेकअप शायद से नहीं निकला है, आज लाल था ना थोड़ी सी। और मुझे ना फ्रेंड्स अभी भी थोड़ी मतलब फील हो रहा है कि मुझे छींकें आने वाली है। तो पता नहीं कितनी छींकें आ चुकी होंगी। और आप देख सकते हो मेरी आंखों से बहुत ही आंसू निकल चुके हैं। तो मेरी जो फ्रेंड है, मेरी जो सब्सक्राइबर है, उन्होंने बोला था कि मुझे ना 2-3 बार ये प्रोडक्ट यूज करना है और यूज करके मुझे छींक आ रही है बट वापस से चली जा रही है। तो लगाना है और छींकना है बट मुझसे नहीं होगा है। और इतना ज़्यादा मतलब मुझे ये हो रहा है ना फ्रेंड्स, मैं आपको बता नहीं सकती, बहुत ही ज़्यादा मतलब
बुरी हालत हो जाती है फ्रेंड्स। और मैं ना इसे फेंक देने वाली हूँ अभी। मैं इसे घर में भी नहीं रखूँगी बिकॉज इसकी बदबू इतनी गंदी आती है, मुझे नहीं अच्छी लगती। और राज के पापा भी बोल रहे थे, मैंने ना ये प्रोडक्ट जब मंगवाया और मैंने यहाँ पर विंडो में रखा था इसे, तो वो बेड पर सोए थे जहाँ की मैं अभी बैठी हूँ। तो उन्होंने मुझसे पूछा कि यहाँ पर इसे तपकिर बोला जाता है, तो तपकिर की बदबू आ रही है। तो फिर कुछ ने बोला हाँ पापा यहाँ पर रखिए। तो उन्होंने तुरंत मुझसे पूछा कि क्या आप लगाते हो। मैंने बोला नहीं यार, मैंने ना वो छींक वाला जो वीडियो है, स्नीजिंग का वीडियो चैलेंज, वो बनाने के लिए। तो वो भी मुझ पर चिल्लाने लगे, एक तो बनाया है आपने तो दोबारा से क्यों बना रहे हो। तो मैंने उनको बोल दिया कि यार बहुत ही ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी, इस वजह से मैंने जो है उनका चैलेंज एक्सेप्ट किया है और मैं बनाने वाली हूँ। तो मैंने जो है मेरा चैलेंज पूरा किया। और मुझे ना बहुत ही ऐसा फील हो रहा है कि मुझे बहुत तेज़ वाला मतलब ये हो चुका है, सर्दी खांसी जुकाम हो चुकी है मुझे, है कि मुझे जुकाम हो चुका है। तो बहुत ही अलग ही फील हो रहा है। तो कोई नहीं, मेरे जो सब्सक्राइबर है उनकी डिमांड मैंने पूरी कर दी है। तो चलिए फिर आप लोगों को मेरा ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। और न्यू हो तो सब्सक्राइब करके जाइएगा। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट ब्लॉग में, मेरे चैलेंज वाले ब्लॉग में, वीडियो में। शायद से चैलेंज वाला वीडियो में बनाने वाली हूँ। मुझे ना एक मेरे सब्सक्राइबर है, उन्होंने मुझे एक चैलेंज दिया है जो कि मैंने एक्सेप्ट किया है। आँखों पर पट्टी बांध के मुझे हेयर स्टाइल करना है, तो वो वीडियो भी जल्द आएगी। मैं देखूँगी, जल्दी से जल्दी डालने की कोशिश करूँगी। तो आप वॉच ज़रूर कीजिएगा और न्यू हो तो सब्सक्राइब तो डेफिनेटली कीजिएगा। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ, आप लोगों को मेरा ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और चैलेंज मत दीजिएगा इसी टॉपिक पे, बिकॉज मैं अभी नहीं करने वाली हूँ क्योंकि बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ होती है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय। घर में रहिए, सुरक्षित रहिए, अपना और अपना परिवार का ख्याल रखिए। बाय बाय, लव यू, बाय।